आज हमारा टॉपिक है ओफिंग कॉफ के ऊपर, जो एक बैक्टीरियल डिसीज है। ओफिंग कॉफ, जिसे हम लोग पर्ट्यूसिस के नाम से भी जानते हैं। पर्ट्यूसिस, पर मिश होता है एक्सेस और ट्यूसिस मिश होता है कफ। दिस मीन्स एक्सेस कफ is called pertussis and pertussis अब जानते हैं, जिसे हम लोग ओफिंग कॉफ के नाम से भी जानते हैं। ठीक है। आखिर ओफिंग कॉफ जो एक बैक्टीरियल डिजीज है, आखिर ओफिंग कॉफ किस बैक्टीरिया से होता है? जिसमें इसका ओफिंग कॉफ का कॉजुअल एजेंट कौन सा है? तो बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस। बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस जो है इसका कॉजुअल एजेंट है। ठीक है। बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस जो बैक्टीरिया है, उसी बैक्टीरिया के चलते ओफिंग कॉफ जो है, दिस मीन्स पर्ट्यूसिस जो है वो होता है। ठीक है। दिस मीन्स ओफिंग कॉफ का कॉजुअल एजेंट कौन सा है? तो बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस। एक कौन सा पार्ट को इन्फेक्ट करता है? तो अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ये ओफिंग कॉफ जो है, दिस मीन्स इसका कॉजुअल एजेंट बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस जो है इन्फेक्ट करता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को। आप कैसे पहचानेंगे कि वी आर अफेक्टेड फ्रॉम द ओफिंग कॉफ? दिस मीन्स पर्ट्यूसिस। दिस मीन्स इसका सिम्टम्स क्या होता है? तो एक्सेस एंड परसिस्टेंट कॉफ, एक्सेस एंड परसिस्टेंट कॉफ, फीवर, ब्रीथलेसनेस। अगर ये सिम्टम्स दिखाई दे रहा है, दिस मीन्स आप अफेक्टेड हैं ओफिंग कॉफ से। परसिस्टेंट एंड एक्सेस कॉफ होना चाहिए, फीवर भी होना चाहिए और ब्रीथलेसनेस महसूस आप करेंगे। दिस मीन्स यू आर अफेक्टेड फ्रॉम द ओफिंग कॉफ, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड पर्ट्यूसिस। ओके। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर अवश्य करें। दिल की गहराइयों से